आज यार तो सेलिंग फैन ना सेलिंग फैन में की प्रॉब्लम है सुन के तू हो जावा व्यूस सेलिंग फैन में प्रॉब्लम है कभी चलाई छो कभी ना चलाई छो अपना मन से काम करे छो आ चलबो करे छो झटका ले लेके चलाई छो कभी कभी और कभी क्या ये क्या बक रहे हो मादरचोद ते प्रॉब्लम सुन के हो गेलो तो तोर होश खराब गुड क्वेश्चन यू आर अ गुड क्वेश्चन तो होश खराब मत करा कोई नॉर्मल फैन ना हो यह BLDC फैन के फुल फॉर्म हो छो ब्रशलेस डायरेक्ट करेंट मोटर ये जो है रिमोट से काम करे छे पीसीबी लागल है अरे बाप रे तो एमे चला पीसीबी चेंज कराइलो ओकर बाद देखा प्रॉब्लम सॉल्व हो जातो पीसीबी चेंज हो गेलो प्रॉब्लम सॉल्व हो गेलो।